दोस्तों आज हम बात करेंगे ईयरफ़ोन के बारे में। अगर आपकी ईयरफ़ोन में साउंड कम हो गया है या एक साइड बिल्कुल ही साउंड कम आ रहा है तो अब उसको किस तरह क्लीन कर सकते हैं। खुद ही घर बैठे आप खुद से क्लीन कर सकते हैं। कुछ सिंपल स्टेप्स मैं आपको बताऊंगा किस तरह। आपने नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें। तो लास्ट तक इस वीडियो में बने रहिएगा मेरे साथ। चलिए करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों मेरे पास वीवो की ओरिजिनल ईयरफ़ोन है। मैं फ़र्क आपको बताऊंगा कि वीवो की ओरिजिनल ईयरफ़ोन होती कैसी है। ये देखिए, इसके ये बड्स होते हैं इस तरह के, आईफोन की तरह होते हैं थोड़े, ठीक है। इसकी जो वायर होती है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है। इस तरह का इस पर जो इसका माइक वाला पार्ट होता है इस पर वीवो का एक लोगो होता है बना हुआ, ठीक है। ये इसकी पिन होती है, ठीक है। तो हम इसको कर लेते हैं क्लीन। सबसे पहले हम क्लीन करने के लिए इसको जब हम टेस्ट करेंगे कि इसमें जो डस्ट है वो जो छोटे वाले होल से हम इस पर एक लाइट रिफ्लेक्ट करेंगे तो ये आर पार नहीं दिखेगी, ठीक है। तो हम इसको कर लेते हैं क्लीन। ये हम नॉर्मली कोई भी ब्रश लेके क्लीन कर सकते हैं। मैं इस ब्रश से भी क्लीन करता हूँ, ठीक है। बाकी आप कोई भी नॉर्मल इलेक्ट्रिसिटी की जो घर में वायर यूज़ होती है आप उससे भी क्लीन कर सकते हैं। तो वो इससे बहुत बढ़िया साफ़ होता है। सिंपल स्टेप है ये बिल्कुल साफ़ करने के लिए। इसको इस तरह से आप इसके होल को ओपन कर देंगे तो जो भी डस्ट है वो इसमें से निकल जाएगी। आपके ईयरफोन का जो साउंड है वो वापस से ठीक हो जाएगा, ठीक है। तो हम इसको चेक कर लेते हैं। लाइट देखिए, लाइट इसके आर पार से रिफ्लेक्ट हो रही है, बिल्कुल वाइट लाइट दिख रही है हमें इसके छोटे वाले होल से लाइट मारने पर। तो इसका मतलब ये प्रॉपर क्लीन हो चुकी है, ठीक है। तो अभी हम दोनों ईयरफोन का फ़र्क देख लेंगे, बिफोर क्लीन और आफ्टर क्लीन। देखिए जो पहले क्लीन वाले में, जो क्लीन करने से पहले और बाद में कितना फ़र्क दिख रहा है इसके अंदर। दोस्तों ये कुछ मैंने सिंपल स्टेप्स बताया था आप ईयरफोन को क्लीन कैसे कर सकते हैं। तो अगर आपको ये जानकारी हमारी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। थैंक्स फॉर वॉच दिस वीडियो। बाय बाय।